गाजियाबाद पुलिस को एक बड़ी कामयाबी हाथ लगी जब पुलिस ने करोड़ों रुपए की खांसी की दवाई की तस्करी का भांडाफोड़ किया। स्वॉट टीम और क्राइम ब्रांच ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए एक अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश किया है। ये गिरोह स्कफ और फेंसिडाइल कफ सिरप की अवैध सप्लाई कर रहा था। पुलिस ने इस मामले में कुल 8 लोगों को गिरफ्तार किया है, जबकि इनके कब्जे से 20 लाख कैश, एक क्रेटा गाड़ी, 4 ट्रक कफ सिरप, मोबाइल, फर्जी दस्तावेज बरामद किए गए हैं। पुलिस ने जब्त की गई सिरप और टैबलेट्स की कुल कीमत करीब 3 करोड़ 40 लाख रुपए बताई है। देखिए, कमिश्नरेट गाजियाबाद की स्वाट टीम, थाना नंदग्राम और सोनभद्र की पुलिस टीम के संयुक्त अभियान में कुछ अपराधी पकड़े गए हैं। साथ ही उनके पास से 4 ट्रकों में जो कुछ प्रतिबंधित कफ सिरप पकड़े गए हैं, जिनकी तस्करी ये लोग भारत से बाहर भी करते थे। और जो 8 लोग हैं वो पकड़े गए हैं। इसमें जो मुख्य अभियुक्त है वह दिल्ली से ये सामग्री प्राप्त करता था और अपने और साथियों के माध्यम से ये भारत और उसके बाहर बांग्लादेश तक की तस्करी की बात इसमें की जा रही है। जो बरामदगी है उसमें 4 ट्रक और 4 ट्रक में 1,57,350 जो है वो कफ सिरप, जिसमें 2 ब्रांड के कफ सिरप है। एक इसमें एसकफ और दूसरा फेंसिडिल ब्रांड के ये कफ सिरप।